साहब हैं, उन्होंने हमें स्पेशल डायरेक्शंस दी हैं कि आप बिल्कुल यहाँ कैंप बंद के ऊपर पहुँचें और जो यहाँ असिस्टेंट कमिश्नर मोहतरमा हुमैरा शाह साहबा हैं उनके साथ कोऑर्डिनेट करें। तो हम मुसलसल उनके साथ कोऑर्डिनेशन में हैं। हम अब पहले ऑलरेडी 6 कैंप लगा चुके हैं और बाकी पे हमारी वर्किंग स्टार्ट है। तो इंशाल्लाह आज शाम तक जो है वो लोगों को हम एवाकुएट भी कर लेंगे और मज़ीद जो है वो कैंप्स को भी लेकिन फरमान साहब बताया जा रहा है आज शाम तक का तो शायद ये बंद भी इंतजार नहीं करेगा, तो आप शाम तक क्या करेंगे? तो हमारी पूरी कोशिश है। तो हमारे जो कैंप्स हैं उनका जो भी मटेरियल है वो मुल्तान से रवाना है। तो मज़ीद इंशाल्लाह इनको एक्सटेंड करेंगे। तो शाम से पहले तक इंशाल्लाह हम कवर कर लेंगे और हमारी पूरी कोशिश है कि हम कम्युनिटी को सिक्योर करें और जो फैमिलीज़ यहाँ बांध के ऊपर बैठी हुई हैं उनको शेल्टर प्रोवाइड करें और उसके साथ जो भी बाकी सर्विसेज हम प्रोवाइड कर सकते हैं जिसमें मेडिसन है, राशन है। चलिए, अपनी तरफ से तो आप लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से भी लोगों को महफूज किया जा सके। यहाँ पे कुछ लोग मेरे साथ हैं, इनसे भी मैं